Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, grade 2. Welcome at the educators Al-Kaleem campus online classroom. Students, I'm sure all you enjoying a very good health at your homes. Grade 2, this is your English class and this is your fourth day of third week. Students, your biggest topic which you have to learn from unit number 1. Unit number 1 mein aapke nouns hai, related to exercises hain jinko shuru karne se pehle let's learn about the topic noun. Noun kya hota hai? Noun is a name of a person, place, bird and animal. Noun kisko kehte hain? Name hota hai. Kiska name hota hai? Of a person, kisi shakhs ka, place, jagah ka, bird, kisi parinde ka and or animal ya kisi janwar ka, kisi bhi cheez ka. Ab ye sirf ye specific cheeze nahi hai, is duniya mein jitni bhi cheeze maujood hain, har cheez ka koi na koi naam hai and that name is known as noun. That name is known as noun. Basically name. Name is noun. For example, person ka name yahan pe aapke samne board pe examples likhi hui hain. I write here Noman. Person, Noman. Place, Lahore. Bird, Sparrow. And animal is lion. Aapko samajh aa gayi ki maine kuch names likh diye hain un cheezon ke jinko maine upar bataya ki in in cheezon ke naam jo hain wo kya honge? Noun honge. Ab noun se related jo aapne kaam karna hai from your workbook page number 7 portion A, B aur C jo hain wo teenon ke teenon portion jo hain wo relate kar rahe hain noun se. So let's have a look from your book exercise. So open your book page number 7. Yes, done. From page number 7, we get unit number 1 and the topic is evergreens. Statement writing, you may put your finger on your lesson. Look at the picture given below. Each boy and girl has an alphabet written on his her back. Give them names beginning with that alphabet. Ab picture ko dekhen, her girl or boy ne kya pehna hai back ka nagar us back pe ek ek alphabet write hua hai. बुक स्टेटमेंट आपको ये कह रही है कि उस एक एक अल्फाबेट से एक नाउन बनाएं, उस बॉय को या गर्ल को एक नाम दें. वो नाम आप कोई भी बना सकते हैं. लाइक फॉर एग्जांपल फर्स्ट वन को देखें अगर, तो दिस इज द गर्ल. गर्ल के बैग पे आर लिखा हुआ है. आर से आप रबिया भी नाम बना सकते हैं, रिता भी बना सकते हैं, रिमिशा भी बना सकते हैं. बस ख्याल इस चीज का रखिएगा कि गर्ल है तो उसका नेम गर्ल का होना चाहिए, बॉय है तो उसका नेम बॉय का होना चाहिए. From 1 to 11 है ये nouns. सामने पीछे में 11 boys और girls हैं, नीचे 11 आपके पास blanks हैं. आपने करना सिर्फ इतना सा काम है कि आपने उन letters, alphabets के साथ उनका एक एक नाम बना देना है. कोई भी बना दे, अपने बहन भाइयों का नाम कोई भी इस alphabet से शुरू हो रहा है वो लिख दे, अपने class वालों का लिख दे, अपने friends का लिख दे, अपने relatives का लिख दे, किसी का भी नहीं. राइट. एक्सरसाइज ए, पोर्शन ए, क्लियर? यस, इट्स नॉट वेरी डिफिकल्ट टास्क, बहुत इजी है. मम्मा को भी तंग नहीं करना, आप दोनों ने खुद से ही काम करना है, ठीक है? बहुत नीट राइटिंग में करना है. लेट्स टॉक अबाउट द पोर्शन बी. ए से रिलेट कर रहा है, ठीक है? बिल्कुल ए ए जैसा ही है, कोई डिफरेंट नहीं है इसमें. आई एम गोइंग टू रीड द स्टेटमेंट. स्टूडेंट्स पुट योर फिंगर ऑन द लेसन. मैच द नेम्स इन द बॉक्सेस विद द पिक्चर्स ऑन द नेक्स्ट पेज. कि ये कुछ ब्लॉग दिए हुए हैं आपके पास, उन ब्लॉग्स में डिफरेंट नाउंस लिखे हैं. नाउंस लिखे हैं उनको मैं रो वाइज पढ़ूंगी. रो क्या होती है? ऐसे रो होती है, रो सॉरी कॉलम वाइज पढ़ूंगी, कॉलम वाइज पढ़ूंगी. पुट योर फिंगर ऑन द लेसन. द फर्स्ट नेम इज लायन, बटरफ्लाई, काउ, फिश. नेक्स्ट रो में जो नेम्स हैं हेन, टर्निप, कैट, पर्स. नेक्स्ट आपके कॉलम में नेम्स हैं अनियन, चिल्ड्रन, फ्रॉग, बैलून्स. लास्ट आपकी जो रो है कॉलम है आपके पास बुक पे मौजूद, उसमें नेम्स हैं पैर.
वॉट आर द एनिमल्स रहते हैं उनके नाम बताए. वो हमने जो पिक्चर सॉल्व की है, हमने एक फिश है और एक फ्रॉग है, वहां से देख के हमने यहाँ पर राइट कर दिए. डन. बिल्कुल इसी तरह सारे क्वेश्चन के आंसर हैं. पिक्चर्स को देखते हुए उनको सॉल्व कीजिएगा नीट पैटर्न में. ये क्वेश्चन ए बी और सी आपने सॉल्व करके मुझे वापस भेजने हैं, और अगर वहां पे कोई आप लोगों ने पिक्चर्स रॉन्ग सॉल्व की होगी तो आई विल टेल यू इंशाल्लाह वाला. पोर्शन डी, पोर्शन डी में क्या करना है आपने? पोर्शन डी थोड़ा सा डिफरेंट है. इसमें आपके सामने एक लाइन में कुछ नेम्स दिए हुए होंगे, उस उन नेम्स से मुतालिक आपसे ये पूछा गया होगा कि ये क्या है, ये चीजें किस कैटेगरी में आती हैं. फॉर एग्जाम्पल पहले मैं स्टेटमेंट पढ़ देती हूँ, उसको गौर से सुन ले. राइट वन कॉमन नेम फॉर ईच ग्रुप ऑफ वर्ड्स. ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं आपके सामने कुछ, जिनका आपने एक नाम देना है. आपने बताना है कि ये चीजें ना इस ग्रुप में आती हैं. फॉर एग्जांपल नंबर वन, आप पेज ओपन करें अपने सामने सबसे पहले तो पेज नंबर 10, इसमें पोर्शन डी है. नंबर वन में जो स्टेटमेंट है उसकी वो है लिली, डैफोडिल, ट्यूलिप, रोज. ये क्या है? All we know that these are flowers. These are flowers. Lily भी flower है, daffodil भी flower है, tulip भी flower है, rose भी flower है. तो इनको separate separate लिखने की बजाय अगर हम simple एक time लिखते हैं flowers, तो will it be wrong? No, it will not be wrong. It will be correct. पर यही हमने करना है. हमने सिर्फ ये बताना है कि ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स जो है इनका नाम ये है, ठीक है. और नंबर टू, मैंने अभी आपके सामने आंसर्स भी लिख दिए हैं थोड़ा सा आपके लिए, क्योंकि चेंज काम था इसलिए आपको घर से करने के लिए नहीं, खुद से सॉल्व करने के लिए नहीं दे रही. नंबर टू पे आपकी स्टेटमेंट है 1, 5, 9, 20, सो दिस इज काउंटिंग. नंबर थ्री पे आपकी स्टेटमेंट है ब्रिंजल,